आज मैं दिखाने वाली हूँ आप लोगों को होनहार नदी। देखिए कितना बाढ़ आया है। मैं तो वो पारो ना हूँ दाऊ। ये देखिए दोस्त कितना नदी आया है। हाँ वहाँ लेना रहते तो कुछ बोलो तो हमका ज्यादा जान लागत है क्या? ज्यादा जान लगे क्या? कौन कहा था जाड़ लागत है? यार खड़ा होता तब ना फोटो खींचता। आई जब तार ने तो जो टुकड़ा मारते ना वो हवा से काली कहाँ टूटल रहता? वही तो है ये टूटल है। यही छत हो, मैं देख लेना रहूं कि हाँ छत है तब बतावत रहे। इनमें घुसो के बाहर पर सही मजाक नहीं। कैसे वो मीना घुसर थे तो कैसे घुसर थे? उधर मत जाना वहाँ जाना देखो चला आधा दूरी ले चली। ये देखिए दोस्त कितना नदी आया है। इतना तेज बारिश हुआ है ना, क्या बताएं। मैं तो आज पहली बार देख रही हूँ भाई इतना नदी आया है। देख रहे हैं कैसे उबाल मार रहा है। अद्भुत है यार। डर लागत था दीदी।
अब ना जाऊं दीदी। डर लगत है आज मैं पहली बार ऐसा नदी देखे हैं तो ना नदी ऐसे भी बहुत नदी आती है ऐसा है बच्चा है पूरे आधा निकाली अब आधा से ज्यादा है ना पीछे पड़ गई थी। तो पुलिस वाला मना करेंगे मत जा मम्मी मत जा एकदम बीचों बीच आ गए ही दीदी। तो वो अभी नहीं वहाँ जाऊँ बीच में नहीं आए हैं इतना बाढ़ है तो बोले आदमी मन के देखा तो मरेगा लकड़ी छाने खातिर ना होत हाँ। कैसे करत हाँ एक ठौर हो ऊन लगत है कि हाँ काली ले जीना बात मुरे गजब वो आदमी मन के देखना हई हई वो आदमी है हटावत है कहत हुई कि बाढ़ आई तो सब बुहा जाई कहत हुई।